वालेकुम। कुछ हैं, अब आ गए अपने घर में, हंसते हैं बसते हैं। आज बनाने जा रहे हैं हम आलू के पकौड़े। ये इसके मसाले हैं, ये लाल मिर्च है, ये ज़ीरा है, ये चाट मसाला, ये हल्दी है, नमक, ये थोड़ा सा धनिया है इसके अंदर। और ये आलू के हमने छोटे छोटे पीस बना लिए। ये हमने खाने में कबाब बनाए, ये आलू की दही की चाट है, ये कोफ्ते बनाए। इसकी चाहिए तो हम दे देंगे। कमेंट कर देना। खूब अच्छा सा पेस्ट इसका। इधर ही कबाब भी फ्राई करती हूँ। तो ये हमारी पकौड़ियाँ बनकर तैयार हो गई हैं, क्रिस्पी एंड क्रंची। तो इसको ज़रूर ट्राई करना रेसिपी को। और ये मिर्च की पकौड़ियाँ हैं, और साथ ही साथ हमारे कबाब और कोफ्ते भी रेडी हो चुके हैं। तो अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड कमेंट में ज़रूर लिख कर भेजें अगर कोई आपकी रेसिपी चाहिए तो। गाइस बाय।